हेलो दोस्तों, बाइक मैकेनिक राइडर चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, एक सब्सक्राइबर है 220 राइडर, उनके बाइक में कुछ प्रॉब्लम आ गया था, जिसके वजह से उन्होंने कुछ बदलाव कर दिया। बदलाव बोले तो रिप्लेस कर दिया। जैसे कि अभी उनका वीडियो मैंने देखा तो उन्होंने कमेंट में पूछा है कुछ अलग तरीके की आवाज आ जाती है। अगर इसके बारे में कुछ जानकारी होगा तो मुझे बता दो, ऐसे उन्होंने कमेंट में कहा है। तो मैंने वीडियो में देखा, ज़्यादा कुछ टेंशन लेने वाली बात नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपने बहुत सारा काम किया है। जैसा टैपिड वॉल भी देखा, ठीक है। टाइमिंग चेन है, उसको रिप्लेस कर दिया, वो भी ठीक है। और आपने और एक जिक्र किया, जो क्लच हाउसिंग है उसको आपने रिप्लेस किया है। जब आप क्लच हाउसिंग को रिप्लेस करते हैं तो यानी मतलब क्या है? कहने का मतलब आप आवाज़ बैठ गया है, थोड़ा सा फर्क होता रहेगा, सुनने में थोड़ा तकलीफ होगा, आवाज़ फर्क बैठ गया है। तो दोस्तों, बताने की बात क्या है, आपने ज़्यादा से ज़्यादा काम किया है बाइक के इंजन के अंदर, जिसके वजह से शुरुआत के तौर पर थोड़े फार इस प्रकार की आवाज़ आते रहते। ये आवाज़ बंद होने के लिए कम से कम 4 या 5, ज़्यादा से ज़्यादा 6 महीना लगता है। क्योंकि आवाज़ कैसे आएगी? कहीं भी फ्रिक्शन होगा, 2 पार्ट्स में फ्रिक्शन होगा तो भी आवाज़ आएगी। आपने रिप्लेस किया है बहुत सा कंपोनेंट्स, जिसके वजह से क्या होता है, थोड़ा मामूली फ्रिक्शन होता है। जब भी चीज़ बनाई जाती है, जो इंडस्ट्री में बनाया जाता है लोहे का जो भी चीज़, तो इसमें थोड़ा मामूली 1 mm भी नहीं, उससे भी बहुत छोटा सा थोड़ा फ्रिक्शन हो सकता है, जिसके वजह से आवाज़ आ जाती है। तो डरने की बात नहीं, 4-5 ज़्यादा से ज़्यादा 6 महीने के बाद ऑटोमेटिकली आवाज़ आपकी स्मूथली हो जाएगी। जब आप ही नहीं, कोई भी लोग अगर ऐसा शुरुआत में काम करते तो इस प्रकार की आवाज़ आती है। अब मुझे आवाज़ कैसे सुनाई दिया? आवाज़ तो ठीक है, लेकिन मैंने काउंट किया 1 2 3 4 ऐसा सेकंड काउंट किया। थोड़ा शुरुआत में 10-12 सेकंड होने के बाद 1 2 3 4 उसमें थोड़ा अलग आवाज़ आ रहा है, ऐसा आवाज़ आ रहा है। वो टाइमिंग चेन का है, वो शुरुआत में थोड़ा बहुत आ जाएगा, बाद में वो सही मात्रा में हो जाएगा, उसका आवाज़ हो रहा है। बाकी क्लियर है बात, कोई टेंशन लेने की बात नहीं, बड़ा कुछ इश्यू नहीं है इसमें। आपको लगता होगा लेकिन बड़ा कुछ इश्यू नहीं, 4-5 महीने के बाद ऑटोमेटिकली वो आवाज़ बंद हो जाए। दोस्तों, इस प्रकार की छोटी बात लेकिन बड़े काम की बात मैं हमेशा लिखी आती रहता हूँ। आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों मित्रों के साथ शेयर करें। अभी तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बाजू में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आपने मेरा वीडियो देखा, जय हिंद।